हेलो गाइस, तो आज का जो वीडियो होने वाला है वो स्वीटन का जो इसके अंदर लगा हुआ है सबवूफर, उसका फाइनल रिव्यू। ठीक है, तो पिछले वीडियो में आपने देखा कि स्वीटन का जो वूफर था वो दो तो मेरे को ख़राब मिला था। तीसरी बार मैंने ख़रीदा तो मैंने कहा था उसका टेस्टिंग में 1 हफ़्ते तक करने वाला हूँ, तो 1 हफ़्ते का ऊपर ही हो गया। तो अभी फाइनल रिव्यू है, अभी इसको खोलते हैं और देखते हैं कि अंदर का जो वूफर है उसका कैसा हालत है। ठीक है, तो वीडियो का एंड तक बने रहना, सब कुछ पता चलेगा आज। तो सबसे पहले जो पुराना दो वूफर था उसको आप देख लो। ये तो ग्लू लगा के जैसे तैसे मैं चला रहा हूँ दोनों को, और ये नीचे वाला वूफर यहाँ पे नया क्रैक आया है, देखो फटना यहाँ से स्टार्ट हुआ है फिर से। ऊपर वाला भी वैसे ही है, और जो थर्ड वाला था नया मैंने ख़रीदा था उसका भी देख लो, यहाँ से कोई भी कुछ नहीं हुआ। ये तो ठीक है वे, इसके अंदर कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, तो ये सही है। पता नहीं उन दोनों के साथ क्या प्रॉब्लम था, इन दोनों में प्रॉब्लम आया लेकिन इसमें तो नहीं है। तो शायद दोनों ही प्रोडक्ट में खामियां थे, तो इसमें कुछ नहीं है। इसके अंदर कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, कहीं से भी कुछ भी फटा फूटा हुआ नहीं है, देख लो। तो इस टाइप का सेटअप ज़्यादातर जो सॉफ्ट मिड बेस होता है और जहाँ पे वोकल्स का क्वालिटी ज़्यादा चाहिए, ठीक है, वहाँ पे यूज़ होता है इस तरीके का सेटअप। तो ये वाला सेटअप मैंने कहाँ से ख़रीदा, कितने में पड़ा, कैसे बनाया, इसका डिज़ाइन वगैरह वगैरह, ठीक है। अगर वीडियो चाहिए तो कमेंट करो, ठीक है, उसका भी वीडियो आएगा कि मैंने इसको कहाँ से डिज़ाइन किया, कहाँ से बनाया, ठीक है, वो भी वीडियो आएगा। तो अभी एंडिंग में छोटा सा साउंड टेस्ट करते हैं और वीडियो को वहीं पे एंड करते हैं। तो चलो। तो गाइस इस वीडियो में इतना ही था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चलता हूँ, दुआ में याद रखना।